फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपनी यूट्यूब चैनल हिंदी लर्निंग में। आज हम क्लास 6 की वसंत की बुक का पहला चैप्टर की क्वेश्चन आंसर करने जा रहे। अगर आपने हमारी पहली वीडियो देखी नहीं है, वह चिड़िया जो इसे हमने पूरा कविता समझा दी है, इसी क्वेश्चन लेकर आए हम आज। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल पर पहले बात हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, इससे हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए और लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो स्टार्ट करते हैं। तो पहला प्रश्न है, तुम्हें कविता को कोई शीर्षक देना हो तो क्या शीर्षक देना चाहोगे? उपयुक्त शीर्षक सोचकर लिखो। तो मैं इस कविता को नीले पंखों वाली चिड़िया शीर्षक दूंगा, मतलब आप लिखेंगे। इसके अन्य शीर्षक नन्ही चिड़िया या सुंदर चिड़िया भी हो सकते हैं। दूसरा प्रश्न है, इस कविता के आधार पर बताओ कि चिड़िया किन किन चीज़ों से प्यार करती है। हमने पढ़ा था चिड़िया खेतों में लगी, जो कि बाजी फड़ियों से, जंगल और इस नदी से वो ठंडा पानी मीठा पानी पीती है, उससे प्यार है। जंगल में मधुर स्वर में गाना भी अच्छा लगता है चिड़िया को, हमने पढ़ा था। तीसरा प्रश्न है, आशय स्पष्ट करो। बस उंडेल कर गा लेती है। इस पंक्ति का आशय यह है कि चिड़िया खुश होकर गाने लगती है क्योंकि ये वह स्वतंत्र है। उसके गाने में माधुर्य ऐसा लगता है जैसे वातावरण में उसने रस उंडेल कर उसे रसमय कर दिया है। चढ़ी नदी का जल टटोलता है, जल का मोती ले जाती है। आशय इसका, इस पंक्ति का आशय है कि चिड़िया ऐसे नदी से जल कण लेकर अपनी प्यास नहीं बुझाती, वह उसे पहले उफनती हुई नदी का मन टटोलती है और उसकी इच्छा का भी ध्यान रखती है। अंत में अपनी कार्य कुशलता से जल राशि के बीच स्थित जल के मोती को ढूंढ लेती है, क्योंकि इस जल में से चिड़िया की प्यास बुझती है, इसलिए पानी मोती के समान अमूल्य है। नीचे पक्षियों के कुछ नाम दिए गए, उनमें से यदि कोई पक्षी एक अधिक रंग का है तो लिखो कि उसके किस हिस्से का रंग कैसा है। जैसे तोते की चोंच लाल है, शरीर इसका बदन हरा है। यहाँ पे देखें, मैना, कौवा, बतख, कबूतर। तो हमें लिखना है, मेरा हल्के काले रंग की होती है और गर्दन पर हल्के धब्बे होते हैं। कौवा काले रंग का होता है, इसके पंख कहीं कहीं गहरे व कहीं कहीं हल्के काले होते हैं। बतख की चोंच व पाँव हल्के पीले रंग के होते हैं, वह पूरा शरीर सफ़ेद पंखों से ढका होता है। कबूतर स्लेटी रंग का होता है, इसकी आंखें लाल व पाँव गुलाबी रंग के होते हैं, उसकी गर्दन पर हल्के काले व सतरंगी रंग की झलक देखने को मिलती है। छठा प्रश्न है, कविता का हर बंध वह चिड़िया जो से शुरू होता है और मुझे बहुत प्यार है पर ख़त्म होता है। तुम भी दी गई इन पंक्तियों का प्रयोग करते हुए अपनी कल्पना से कविता में कुछ नए बंध जोड़ो। तो उत्तर है, वह चिड़िया जो गाती, मुझे उड़ना बेशुमार है, देखना है एक पाव है, गाँव है, बनाने मृत हजार है, मुझे जीवन से बहुत प्यार है। अगर आप भाषा की बात इसके बाद आता, आप इन प्रश्न, अगर आप ये प्रश्न करना चाहते तो आप कर सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा प्रश्न जरूरी नहीं है, मैंने ये प्रश्न करवा दिए। आप सही भी ये बोलेंगे यहाँ से यहाँ तक करना प्रश्न, आप आराम से कर लेंगे प्रश्न। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो यहाँ पे समाप्त होती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय गाइस।